तो यहाँ पे रेंज दी हुई है, स्पीडोमीटर है, गियर इंडिकेटर है, टाइमर है। ओहो, गियर इंडिकेटर बहुत अच्छी बात है, जो कि मेरी इंटरसेप्टर में नहीं है। ए रॉयल इनफील्ड वालों, भाई एक काम कर दो कि इसमें आप सिर्फ एक गियर इंडिकेटर दे दो तो और भी सोने पे सुहागा हो जाएगा।